बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अस्कल्टेशन ऑफ हार्ट। ठीक है, तो आज हम अस्कल्टेशन ऑफ हार्ट के बारे में बात करेंगे। अस्कल्टेशन ऑफ हार्ट का मतलब ये है कि हम हार्ट के मुख्तलिफ साउंड सुनते हैं। ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं? अस्कल्टेशन ऑफ हार्ट। सो वी विल से दैट द लिसनिंग ऑफ डिफरेंट हार्ट साउंड इज कॉल्ड एज अस्कल्टेशन। ठीक है, और इसको सुनने के लिए, इन आवाज़ों को, इन साउंड्स को सुनने के लिए, नॉर्मल साउंड जिनको हम मर्मर बोलते हैं, इसको सुनने के लिए हम जिस डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? स्टेथोस्कोप। सो विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप वी कैन डू स्कल्टेशन। ठीक है, अब हम चेस्ट के अंदर डिफरेंट एरिया, चेस्ट के ऊपर मुख्तलिफ एरियाज़ के बारे में बात करेंगे, जो हमारे पास क्या होते हैं, जहाँ पे हम ईजिली एंड वेरी क्लियरली वी कैन हेयर दिस साउंड। ठीक है, तो उनको तरतीब दिया है उन्होंने, और वो तरतीब इस तरह है कि APTM। ठीक है, ए का मतलब क्या है? आयोटिक एरिया। ठीक है, इसमें ए का मतलब ये है आयोटिक एरिया। तो आयोटिक एरिया के ऊपर कौन कौन से साउंड सुन सकते हैं, कौन कौन से मर्मर जो है हम सुन सकते हैं। ठीक है, वो बात करेंगे, और इसमें हम मुख्तलिफ़ किस्म के डिजीज़ पढ़ेंगे, जिसको यानी जो डिजीज़ हैं इनको बाद में जो है नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह फिर एक्सप्लेन करेंगे। अब अयोटिक एरिया जो होता है यहाँ पे। ठीक है, द लोकेशन ऑफ अयोटिक एरिया, लेट्स से फॉर एग्जांपल दिस इज द फर्स्ट इंटरकॉस्टल स्पेस, दिस इज द सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस, दिस इज द फर्स्ट रिब, दिस इज द सेकंड रिब एंड दिस इज द थर्ड रिब। सो दिस इज द फर्स्ट इंटरकॉस्टल स्पेस। ठीक है, और ये जो है क्या है? सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस है। ठीक है, तो अयोटिक जो एरिया है, दिस इज सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस ऑन द राइट साइड। ठीक है, स्टर्नम के राइट साइड पे सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस में जो एरिया आता है वो क्या आता है? अयोटिक एरिया। ठीक है, इसमें अब हम कौन कौन से साउंड सुन सकते हैं, जिनमें है सिस्टोलिक मर्मर। सिस्टोलिक मर्मर आर दोज मर्मर विच आर प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द सिस्टोल। और ये कौन कौन सी डिजीज़ में हम सुनते हैं, इन डिजीज़ को हम बाद में डिस्कस करेंगे। वो डिजीज़ हैं अयोटिक स्टेनोसिस। ठीक है, वो फ्लो मर्मर भी सुन सकते हैं, जैसे कि फिजियोलॉजिकल मर्मर और हायोटिक वॉल स्क्लेरोसिस। सो इन दिस कंडीशन वी हेयर सिस्टोलिक मर्मर इन द हायोटिक एरिया। What are these conditions? Do you know? If you don't know, we will discuss in the next videos inshallah. This is the aortic area. ठीक है, राइट नाउ अभी तक आप सिर्फ ये जाने के इसकी लोकेशन की कहाँ कहाँ पे है। ठीक है, इसके बाद है पी का मतलब क्या है? पल्मोनरी एरिया। ठीक है, सो पी मीन पल्मोनरी एरिया। ठीक है, हम बात करेंगे पल्मोनरी एरिया के। ठीक है, सो पल्मोनरी एरिया में हमारे पास इसका लोकेशन जो है वो किधर है? ठीक है, तो पल्मोनरी एरिया बी सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस में होता है। ये क्या है? फर्स्ट रिब, दिस इज द सेकंड रिब, दिस इज द थर्ड रिब। सो दिस इज द सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस। ये क्या है? सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस है। लेकिन ये जो है राइट साइड पे नहीं है, ये क्या है? लेफ्ट साइड पे है। हायोटिक एरिया इज आल्सो प्रेजेंट इन द सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस बट ऑन द राइट साइड। पल्मोनरी एरिया इज आल्सो प्रेजेंट इन द सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस बट ऑन द लेफ्ट साइड। नाउ इसमें हम पढ़ेंगे कि कौन कौन सी डिजीज साउंड जो है हम सुनते हैं इसमें। सिस्टोलिक इजेक्शन मर्मर। सिस्टोलिक इजेक्शन मर्मर इसमें हम सुनते हैं जब सिस्टोल होता है और अयोटा या पल्मोनरी आर्टरी से, यहाँ पे हम जो बात करें पल्मोनरी आर्टरी की, तो पल्मोनरी आर्टरी से जो सिस्टोल के दौरान वाल के ज़रिए से जो ब्लड निकलता है और वो जो मर्मर प्रोड्यूस करते हैं, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो इस केस में नॉर्मल नहीं होगा और वो प्रॉब्लम प्रोड्यूस करेगा, तो इसमें हम सुनते हैं। जैसे कि कौन सी डिजीज़? पल्मोनरी स्टेनोसिस, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में भी, और फ्लो मर्मर भी। ठीक है, फिर एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में क्या होता है कि राइट साइड पे ब्लड ज़्यादा आता है, तो ब्लड जो है मर्मर प्रोड्यूस करता है जब वो पल्मोनरी आर्टरी से पास होता है। ठीक है, ये हमारे पास हो गया पल्मोनरी एरिया। मैं फिर से कह रहा हूँ कि ये जो डिजीज़ मैं कह रहा हूँ इस पर कन्फ्यूज़ नहीं होना, इसको हम डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। इसके बाद क्या है हमारे पास? जो नेक्स्ट हैं वो हैं ट्राइकास्पिड। ठीक है, ये जो है हमारे पास क्या है? ट्राइकास्पिड। नेक्स्ट वी हैव ट्राइकास्पिड एरिया। सो ये हमारे पास क्या है? ट्राइकास्पिड एरिया। ये ट्राइकास्पिड एरिया, let's say this is the first rib, second and the second intercostal space. This is really the third intercostal space. Okay, so this is the third intercostal space and this is the फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस। ठीक है, तो जो ट्राइकस्पिड एरिया है वो कहाँ पे है? फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में है, बिलो राइट टू द स्टर्नल बॉर्डर, एट द स्टर्नल बॉर्डर। ठीक है, फॉर एग्जांपल दिस इज द स्टर्नम। ठीक है, ये क्या है? स्टर्नम है। तो अगर ये स्टर्नम है तो इसके राइट साइड पे क्या है? फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में ट्राइकस्पिड एरिया मौजूद है। इसमें हम सुनते हैं होलो सिस्टोलिक मर्मर। होलो सिस्टोलिक मर्मर और पेन सिस्टोलिक मर्मर आर दोज मर्मर विच आर प्रोड्यूस थ्रू आउट द सिस्टोल। देखिए, कभी कभी हम कहते हैं कि अर्ली सिस्टोलिक मर्मर। ठीक है, हम कभी कहते हैं मिड सिस्टोलिक मर्मर, स्पेशली मिड डायस्टोलिक मर्मर। ठीक है, हम कहते हैं लेट सिस्टोलिक और डायस्टोलिक मर्मर। ठीक है, तो ये तो और मर्मर है। ठीक है, कुछ ऐसे मर्मर होते हैं जिनको हम बोलते हैं होलो सिस्टोलिक और पेन systolic murmur. So these are those murmur which are produced throughout the systole. Let's say if this is pain systolic murmur, then it will mean that it is produced throughout the systole. लेकिन ये जो मर्मर हैं
अगर अर्ली हैं तो ये एट द अर्ली फेज ऑफ सिस्टोल प्रोड्यूस होगा, अगर मिड हैं तो मिड फेज ऑफ सिस्टोल में प्रोड्यूस होगा, लेट हैं तो लेट स्टेज ऑफ सिस्टोल में प्रोड्यूस होगा। लेकिन जो होलो या पेन सिस्टोलिक मर्मर हैं ये जो हैं थ्रू आउट यानी स्टार्ट से लेकर मिड तक, मिड से लेकर एंड तक ये जो हैं प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। और ये कौन कौन इस कंडीशन में प्रोड्यूस होते हैं, तो हमारे पास है ट्राइकोस्पिड रिगर्गिटेशन एंड वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। सो दिस कंडीशन हैव होलो सिस्टोलिक मर्मर इन एट द एरिया ऑफ a tricuspid. Then we also have diastolic murmur. Diastolic murmur are those murmur which are produced during the diastole. For example, in case of a tricuspid stenosis, we will discuss later. ये जो हैं डिफरेंट कलर दिए गए हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हो गया, ट्राइकास्पिड एरिया होगी। इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट एरिया है वो क्या है, मिट्रल एरिया, ठीक है। नेक्स्ट वी हैव मिट्रल एरिया एंड इन द मिट्रल एरिया वी विल हियर सिस्टोलिक साउंड फर्स्ट, बट फर्स्ट वी विल से लेट्स वेयर इज इट लोकेटेड, दिस इज द फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस, so this is the fifth intercostal space, so mitral area is located in the fifth intercostal space, ठीक है। and lateral, so here we will hear systolic murmur, okay, we will hear systolic murmur, like for example in mitral regurgitation, in mitral wall prolapse, okay. We will also hear diastolic murmur, okay. Diastolic murmur will also be heard over here and इन केस ऑफ मिट्रल स्टेनोसिस के केस में हम यहाँ पे डायस्टोलिक मर्मर सुनेंगे। इसके बाद एक हमारे पास और एरिया भी हैं जो लेट्स फॉर एग्जांपल मिट्रल और ट्राइकास्पिड एरिया के इस साइड पे हैं, बीच में, ठीक है, जिसको हम लेफ्ट टनल बॉर्डर कहते हैं, ठीक है, एरिया। लेफ्ट टनल बॉर्डर पे हम क्या करते हैं, सिस्टोलिक मर्मर सुनते हैं हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी के केस में, ठीक है, और डायस्टोलिक मर्मर सुनते हैं इन हाइड्रोटिक रिगर्गिटेशन, इन पल्मोनरी रिगर्गिटेशन। सो इन दीज टू कंडीशन वी हैव डायस्टोलिक मर्मर इन लेफ्ट टनल बॉर्डर। Now here we will discuss different changes with different maneuver, okay. We will discuss different activities and we will discuss different type of sound and different condition which are changed with respect to these maneuvers, okay. So let's for example what is the maneuver, ठीक है, कौन सा maneuver है, इसमें कौन से cardiovascular changes आते हैं, what are the cardiovascular changes, what murmur are increased in these changes and what murmur are decreased in this maneuver, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले हमारे पास क्या है, स्टैंडिंग और वालसलवा, ठीक है, स्ट्रेन फेज। अगर हम खड़े हो जाते हैं, अगर हम वालसलवा करते हैं, वालसलवा के लिए वीडियो देख ली यूट्यूब में, तो ये दो चीज़ें जब हम करते हैं, ठीक है, तो इन दो चीज़ों की वजह से क्या होता है, प्री लोड जो है वो डिक्रीज हो जाते हैं। जब प्री लोड डिक्रीज होते हैं तो लेफ्ट वेंट्रिकल का वॉल्यूम क्या होता है, डिक्रीज होता है, ठीक है। तो लेफ्ट वेंट्रिकल का वॉल्यूम जब कम होता है तो ये एक बात नोट कीजिए कि हमारे पास दो मर्मर हैं। व्हाट आर दी टू मर्मर, एक्सेप्शनल मर्मर्स, एक्सेप्शनल केसेस, जो लेफ्ट जो वॉल्यूम की कमी की वजह से, स्पेशली लेफ्ट वेंट्रिकल की वॉल्यूम की कमी की वजह से उनमें इन जो है ना, उन कमी की वजह से उनमें डिक्रीज आ जाते हैं जनरली से। अगर लेफ्ट वेंट्रिकल का वॉल्यूम कम है तो वह जो मर्मर है वो भी कम होगा, ठीक है। लेकिन वी हैव टू एक्सेप्शनल केसेस इन विच decrease left ventricle volume, decrease left ventricle volume, what do it, it increase the murmur, it increase the murmur. So these two conditions are for mitral valve prolapse and hypertrophic cardiomyopathy, and we can also call it hypertrophic obstructive cardiomyopathy, we can also call it hukum. So let's say why does this happen in mitral valve prolapse, in decrease left ventricle volume with earlier mid systolic click। इसको समझने से पहले आप ये समझिए कि मिट्रल प्रोलेप्स में किस तरह से साउंड प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। अगर आप ये समझे कि मिट्रल प्रोलेप्स में साउंड किस तरह प्रोड्यूस होता है तो आपको ये जानना आसान होगा कि किस तरह से क्या होता है, कम ब्लड की वजह से इंक्रीज आ जाते हैं मर्मर में। तो फॉर एग्जांपल ये क्या है, हमारे पास है लेफ्ट एट्रियम है, ये क्या है, लेफ्ट वेंट्रिकल है, ठीक है, ये क्या है, आयोटा है। अब इसके बाद क्या है, फॉर एग्जांपल ये लेट्स से फॉर एग्जांपल पिपिलरी मसल एंड ये जो टेंडन वगैरह हैं, ठीक है। अब जब हमारे पास मिट्रल प्रोलेप्स होता है तो मिट्रल प्रोलेप्स में क्या होता है, ये जो वाल होता है ये ऊपर की तरफ जाते हैं ना, इस तरह। तो ये जो टेंडन्स और पिपिलरी मसल होते हैं वो भी एक्सटेंड हो जाते हैं, उसमें स्ट्रेच और टेंशन आ जाता है। तो जब हम सिस्टोल करते हैं, क्या करते हैं, ड्यूरिंग दी सिस्टोल, सिस्टोल के दौरान क्या होता है कि ये जो टेंडन्स हैं इनमें क्या होता है, पिपिलरी मसल है इसमें टेंशन इंक्रीज आ जाता है, ठीक है, इसमें जो टेंशन है वो बढ़ जाता है, ठीक है। सो द टेंशन इन दिस इंक्रीज, और इस टेंशन की इंक्रीज की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होती है वो हम कहते हैं कि मर्मर है मिट्रल वाल्व प्रोलेप्स में, ठीक है। तो जब हम सिस्टोल करते हैं, व्हेन वी आर गोइंग टू डू सिस्टोल, सो ड्यूरिंग दिस सिस्टोल व्हाट इज गोइंग ऑन, द टेंशन इन द दिस एरिया इज इंक्रीजिंग, ठीक है, इन पिपिलरी मसल, in chordae tendineae the tension is increased and this increased tension produce sound murmur in the mitral prolapse। तो नॉर्मली जो mitral prolapse में अब नॉर्मली होता है, लेकिन जनरली वैसे कि मिड सिस्टोलिक मर्मर होता है।
अब अगर वॉल्यूम ऑफ ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर कम है तो ये क्या होगा, ये लेफ्ट वेंट्रिकल का जो साउंड होगा वो क्या होगा, आसानी से होगा, इजीली होगा कंट्रैक्शन, और ये जो है अर्ली टाइप आएगा, ठीक है। तो लेफ्ट वेंट्रिकल के कंट्रैक्शन क्या होगा, इजी होगा, और फिर जो मर्मर है वो अर्ली होगा, तो वी विल से अर्ली डायस्टोलिक मर्मर। लेकिन अगर लेफ्ट वेंट्रिकल का ब्लड ज़्यादा हो नॉर्मल से, तो फिर ये जो मर्मर होगा वो लेट होगा। जनरली क्या होता है, आमतौर पर मिड सिस्टोलिक होता है, लेकिन अगर ब्लड का वॉल्यूम कम हो लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर तो ये अर्ली होगा, अगर वॉल्यूम कम ज़्यादा होगा तो ये क्या होगा, लेट होगा। तो ये सब कुछ उन्होंने यहाँ पे लिखा है, डिक्रीज लेफ्ट वेंट्रिकल वॉल्यूम विद अर्लियर मिड सिस्टोलिक क्लिक, ठीक है। अब हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी में क्यों लेफ्ट वेंट्रिकल का वॉल्यूम जब कम हो जाए तो मर्मर इंक्रीज होता है, ठीक है, इसको डिस्कस करते हैं। Yes, for example, this is the left atrium and this is the राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल, दिस इज दी आयोटा, ठीक है। अब हमारे पास क्या होता है, हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी में ऑब्स्ट्रक्शन होती है, ठीक है। यहाँ पे आउटफ्लो, लेफ्ट वेंट्रिकल आउटफ्लो ट्रैक ऑब्स्ट्रक्शन होती है ना, तो जो ये ट्रैक है वो तंग हो जाती है। अब जो ब्लड बाहर निकलता है, ठीक है, द ब्लड दैट इज गोइंग आउट, इसके लिए अगर वॉल्यूम कम होगा, अगर लेफ्ट वेंट्रिकल का वॉल्यूम कम होगा तो ऑब्स्ट्रक्शन क्या होगा, इंक्रीज होगा ना। अगर वॉल्यूम यहाँ पे कम है तो ऑब्स्ट्रक्शन क्या होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है। ऑब्स्ट्रक्शन विल बी इंक्रीज, लेकिन अगर वॉल्यूम ज़्यादा है तो ये जो ऑब्स्ट्रक्शन है वो कम होगा, और ये जो एरियाज हैं जो ऑब्स्ट्रक्शन काज करते हैं वो एक दूसरे से दूर जाएंगे। तो ज़्यादा ब्लड के केस में ऑब्स्ट्रक्शन कम हो जाती है और मर्मर डिक्रीज हो जाती है और सीवियरिटी डिक्रीज हो जाती है। सो ट्रैफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी में लेफ्ट वेंट्रिकल का वॉल्यूम जब कम हो जाए तो मर्मर जो होते हैं वो क्या होता है, इंक्रीज होता है, ठीक है। लेकिन अगर ज़्यादा हो जाए वॉल्यूम तो मर्मर क्या होता है, डिक्रीज होता है। इसके अलावा मोस्ट मर्मर जो होते हैं ना वो क्या होते हैं, ब्लड के वॉल्यूम की वजह से ज़्यादा हो जाते हैं।